बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आपकी खिदमत में एक और नई वीडियो लेके आए और आज हम सिखाएंगे आप लोगों को चिकन नमकीन कढ़ाई। तो बहुत इजी है और ऐसी चीज़ है जो आपके घर में अवेलेबल हो और बड़े मज़े का बनता है। ट्राई करें और इंशाल्लाह फिर बताएं मुझे कैसे बना। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने कढ़ाई मिला हुआ है, इसमें थोड़ा सा ये हम बनाएंगे मक्खन में, लेकिन इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के ताकि मक्खन जले ना। दोस्तों तो ऑयल के बाद हमने फिर इसमें ऐड किया है 100 ग्राम मक्खन। और 100 ग्राम मक्खन जो है ये कम से कम 1 किलो चिकन के लिए एक, या अगर मटन भी बना रहे हो आप लोग तो उसके लिए भी 100 ग्राम, और अगर 1 किलो चिकन बना रहे हो उसके लिए भी 100 ग्राम मक्खन। दोस्तों जब मक्खन पिघल जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। इसमें थोड़ा फ्राई करना होगा इसमें। तो ये लहसुन अदरक का पेस्ट फ्राई हो चुका है और इसमें हम ऐड कर रहे हैं 1 किलो चिकन। दोस्तों तो हमारे ये चिकन तकरीबन 80% गल चुका है और इसमें हम ऐड करेंगे 3 टमाटर छोटे साइज़ का, मतलब मीडियम साइज़ का 3 टमाटर। थोड़ा उसको बड़ा साइज़ रखिएगा। चाय का चम्मच चना साल्ट और काली मिर्च इसमें थोड़ा ज़्यादा सा लगेगा पाउडर। आप इसमें कुटी हुई भी यूज़ कर सकते हैं। नमक हस्ब जायका। अब इसको दोबारा तकरीबन 5 मिनट के लिए और रखना है। दोस्तों तो ये देख सकते हैं आप, बस इसमें सिर्फ बाकी ऐड करना था हरी मिर्ची ये लास्ट में, और 2 मिनट के लिए इसको और पकाना है, फिर हमारा चिकन नमकीन कढ़ाई तैयार। दोस्तों ये तकरीबन तैयार होने वाला है, बस इसका सिर्फ पानी सुखाना है और उसके बाद चिकन हमारा